Okay, so now first what I derived is Tversky's equation for general shear failure for strip foundation is given by, this is the formula, please remember, Cnc plus gamma dnq plus 0.5 gamma bn gamma. Remember here gamma is in multiplication whereas it is with suffix n. Got it? So this is the formula for general shear failure strip foundation, that is Cnc plus gamma dnq plus 0.5 gamma bn gamma. This was the formula. This is for strip foundation, this is for general shear failure. अब हम क्या मान के चलेंगे कि ये general shear failure ही है, लेकिन strip की जगह square आया, तो strip की जगह square आया, तो एक table दिया था मैं आपको, इतना सब याद रखने की, इतना याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आप इतना याद रखो general shear failure में strip की जगह square आया, तो यहाँ c के साथ 1.3 आता और यहाँ gamma के साथ 0.5 की जगह 0.4 होता, तो के चेंज क्या हुआ, यहाँ 1 था 1.3 हो गया, यहाँ 0.5 था या 0.4 हो गया. तो फॉर जनरल शियर फेल्योर फॉर स्क्वायर फुटिंग द फॉर्मूला फॉर तेर्ज़्गीज बेयरिंग कैपेसिटी इज गिवन बाय 1.3 सीएनसी प्लस गामा डीएनक्यू प्लस 0.4 गामा बीएन गामा. आई होप यू गॉट इट. ठीक है, अगर सिर्फ सर्क्यूलर रहा, it is general shear failure only, but it is circular. When it is circular, it is given by 1.3 cnc plus gamma dnq plus 0.3 gamma bn gamma. So it is 0.5 for strip, 0.4 for square, 0.3 for circular. For rectangle I will tell afterwards. तो बहुत सिंपल है याद रखने के लिए, 0.5, 0.4, 0.3, 0.5 फॉर स्ट्रिप, फॉर्मूला तो वही है, CNC गामा DNQ प्लस 0.5 गामा BN गामा, बट फॉर जनरल स्ट्रिप इट इज 0.5, फॉर स्क्वायर इट इज 0.4 एंड फॉर सर्क्यूलर इट इज 0.3 गामा BN गामा, BN गामा. And here the formula changes like this: for strip it is 1, for square it is 1.3, for circular it is 1.3 again. Got it? This is for general shear failure. So when it is local shear failure, the value of C, D, and Q, and C and N gamma, which are bearing capacity factors, becomes NC dash, NQ dash, and N gamma dash. That is the one thing you should remember. Got it? So you will get NC dash NQ for local, मतलब ये dash हो जाएंगे. Value जो है आप table देख के वही लिखना है, और बाकी का आया C की जगह हर एक को क्या आएगा 2/3 C. तो ये जो है 66, इसके बारे में डिटेल में मैं बाद में बात करूंगा, ये 66% कट होता, सो नाउ दिस बिकम्स 2/3 इन केस ऑफ लोकल शियर फेल्यूर. सो डोंट वरी अबाउट लोकल शियर फेल्यूर एट प्रेजेंट. सो जनरल शियर फेल्यूर फॉर स्ट्रिप, for square and for circular, this is the formula. And for rectangle, what we do is here the formula is there. You take this one. C ke saath ye formula apply karo, 1.3 plus 0.3 b by l, aur ye gamma d second to same rata sabke, yahan par 0.4 le lo rectangle ko, 0.4 le lo, bas baat hi khatam ho gayi. Rectangle ka aur square ka same hai, yahan ye ek term aata, वहां पर 1.3 लेते थे, 1 प्लस 0.3 b by l ले लो, बाकी का सब सेम है. सो आई होप द थिंग्स आर क्लियर नाउ, फार्मूला इज क्लियर. इवन देन वी डिड दिस फर्स्ट फार्मूला, वी डिड सेकंड प्रॉब्लम आल्सो, ऑफ कोर्स वी डिडंट डू थर्ड वन आई विल डू नाउ. सो नाउ देन फोर्थ आल्सो वी डिड, आई थिंक फिफ्थ नहीं करे शायद. सो a square footing 1.7 into 1.7 meter is placed over loose sand. A square footing 1.7 meter into 1.7 meter is placed over loose sand of density 16 kilonewton per meter cube and at a depth of 0.9 meter. A square footing 1.7 meter into 1.7 meter is placed over loose sand of density 16 kilonewton per meter cube and at a depth of 0.9 meter.
The angle of shearing resistance phi is 30. Phi is 30 means it is going to be generally general shear failure only. You need not worry about this. This is general shear failure. NC is given, NQ is given, and gamma is given. Determine the total load. B is 1.7, gamma is this much, C is 0. C is 0 means first half will become 0 or easy. Phi is 30, and these are the values. And I solved this problem here, and this is the 429.24 is the QU, ultimate bearing capacity. As he has asked ultimate load, therefore the ultimate load is given by ultimate bearing capacity into area of the footing. So this is the answer. Please take down. And if you have any doubts till now, you can ask. Take down, please. At least you rough mein likho aap. Of course, when I give you the slide, you can do it. But rough mein to likhte jao isko, please. Next one. Determine the allowable gross load and the net allowable load. Dono hi puch raha. Gross allowable load bhi puch raha aur net allowable load bhi puch raha. For a square footing of 2 meter side. For a square footing of 2 meter side means B is equal to 2 meter and depth of foundation 1.2 meter. Depth of foundation 1.2 meter. Okay, Snehal, I will give you better. I will send this table for it is in the book. I will send it. Okay, don't worry. I will send the book table. It's okay. So now determine the yesterday was leave. I was not in my place, but today I will do it. So determine the allowable gross load and the net allowable load for a square footing of 2 meter side and depth of foundation 1.2 meter. 1.2 meter. Assume local shear failure. देखिए clearly he is mentioning you have to take local shear failure. You have to take local shear failure. Assume local shear failure and use Terzghi's analysis. Take bearing capacity factors for local shear failure. Phi dash is equal to 25 degrees. तो generally क्या होता है values exam में आपको देता table देने की जरूरत नहीं रहती. हम practical design में table करते हैं. फिर भी मैं टेबल आपको देता हूं एग्जाम में वैल्यूज देता आपको जैसा कि यहां दिया फॉर phi is equal to 25 डिग्रीज एनसी डैश इज 14.8 डैश है यहां पर लोकल है बोल के और एनक्यू डैश इज 5.6 एन गामा डैश इज 3.2 एन गामा डैश इज 3.2 द सॉइल एट द साइट हैज गामा इज इक्वल टू 18 मींस यूनिट वेट इज 18 सी इज इक्वल टू 15.5 एंड टेक फैक्टर ऑफ सेफ्टी 2.5 प्लीज क्वेश्चन के डाटा लिख लो फटाफट बी लिख लो 2 मीटर डी लिख लो 1.2 मीटर एनसी डैश एनक्यू डैश एंड गामा डैश लिखो गामा दिया सी दिया फैक्टर ऑफ सेफ्टी दिया ओके आप देखो याद रखो ये लोकल शियर फेल्यूअर है तो लोकल शियर फेल्यूअर में क्या चेंजेस होते हैं वो हम देखेंगे सो लोकल शियर फेल्यूअर में क्या होता फॉर्मूला आपका इस तरह बनता 1.3 सी की जगह सी एम बनता एनसी डैश गामा ए सब सेम है सिर्फ ये वैल्यू चेंज होता सी की जगह सी एम बनता और सी एम कैसा देते 2/3 सी सी एम इज गिवन बाय 2/3 सी तो यहां पर आप 1.3 इंटू 2/3 सी भी लिख सकते हैं या सी एम लिख के सी एम इज इक्वल टू 2/3 सी करो सो 2/3 इंटू सी इज 15.5 इट इज गोइंग टू बी 10.34 सी एम इज इक्वल टू 10.34 किलो न्यूटन पर एमएम स्क्वायर इज इट एमएम स्क्वायर मीटर स्क्वायर आई थिंक ओके आई मेड द मिस्टेक इट इज मीटर स्क्वायर तो सी एम आ गया आपको सी एम मिलते हैं इसमें सब बाकी का तो सेम अब लोकल शेयर फेल जनरल शेयर में यही फर्क है देखो
सी का वैल्यू जो दिया डायरेक्ट हम जनरल शेयर फेल्योर में एज इट इज लेते, लेकिन लोकल शेयर फेल्योर में उसको कर्टेल करते 2/3. सो सी एम इज इक्वल टू 2/3 सी एंड दिस इज द वैल्यू यू सब्स्टिट्यूट हियर 1.3 इट इज 10.34 एन सी डैश इज 14.8 18 इंटू 1.2 इंटू 5.6 एन क्यू डैश 0.4 गामा इज 18 बी इज 2 एन गामा डैश इज 3. सो दिस इज द अल्टीमेट बैरिंग कैपेसिटी. प्लीज टेक डाउन. कुछ डाउट है तो पूछो. फॉर्मूले बहुत बार बार आपको कंफ्यूज करते बॉस इस जगह बुकों में भी गलतियां करा बुक्स में भी गलतियां करा कौन सा कहां क्या लेना फॉर्मूला दैट शुड बी वेरी मच क्लियर टू यू. सो हियर अलोएबल बेरिंग कैपेसिटी इज इक्वल टू 365.78 बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड नेट अलोएबल लोड. तो नेट अलोएबल लोड के लिए नेट अल्टीमेट बेरिंग कैपेसिटी चाहिए. सो नेट अल्टीमेट बेरिंग कैपेसिटी क्यू एन एफ इज इक्वल टू so qf minus gamma d that is qf is 365.78 minus gamma into d so this is the net safe ultimate bearing capacity. But what I want is net safe bearing capacity. तो यहाँ पर qns आना मैंने लिखा s लिखा गलत है ये. so qns is given by qns is equal to QNF by factor of safety. QNF is 344.18 divided by 2.5 is the factor of safety. So QNS, please take down, this is QNS. QNS is equal to 137.67 kilonewton per meter square. Once you get QNS, net allowable load is equal to QNS into area of the footing, not size of the footing, this is area of the footing. So 137.67 into 2 into 2, it is 5.50.68. Again, I made a mistake here. It is not kilonewton per meter square, it is kilonewton because it is the load. So, yahan tak aapko clear hai kya dekho pehle. मुझे क्या चाहिए नेट अलोएबल लोड चाहिए. नेट अलोएबल लोड के लिए नेट अल्टीमेट बेरिंग कैपेसिटी चाहिए. नेट सेफ बेरिंग कैपेसिटी चाहिए. नेट सेफ बेरिंग कैपेसिटी के लिए नेट अल्टीमेट बेरिंग कैपेसिटी चाहिए. और नेट अल्टीमेट बेरिंग कैपेसिटी के लिए नेट अलोएबल बेरिंग कैपेसिटी चाहिए. तो पहले आप अलोएबल बेरिंग कैपेसिटी करो. यहां हम सी की जगह 2/3 सी लिए क्योंकि ए कौन सा है लोकल शेयर फेल्यूअर. तो याद रखो लोकल शेयर फेलियर में क्या लेना है हमको सी की जगह 2/3 सी लेना है. सो 1.3 इंटू 2/3 सी का जो वैल्यू है सब सब्स्टिट्यूट करो यू विल गेट अल्टीमेट बैरिंग कैपेसिटी इज इक्वल टू 365.78 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. अल्टीमेट के बाद नेट निकालो. नेट अल्टीमेट क्यू एफ माइनस गामा डी ये आता. नेट अल्टीमेट के बाद नेट सेफ निकालो. यहाँ पर एन होना क्यूएनएस इज इक्वल टू जो क्यूएनएफ आता फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड करो ये क्यूएनएस है. और जो क्यूएनएस को आप एरिया ऑफ द फुटिंग से मल्टीप्लाई करो यू विल गेट दिस वैल्यू दैट इज 550.68 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. 550.68 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर So safe allowable load is equal to now safe allowable के लिए safe bearing capacity चाहिए. Safe bearing capacity is given by QNF by F plus gamma D. तो ये value से मिल जाता आपको. इसको multiply करो. या नहीं आपको safe bearing capacity चाहिए तो safe bearing capacity is given by QNF by F plus gamma D. वही क्या ना यहाँ पर भी. तो उससे कर दो आप directly मिलता उसको footing से multiply करो तो gross allowable load आपको यहाँ पर मिलता. नोट करो दिस इज नॉट टोटल लोड दिस इज अलोएबल लोड. तो सेफ बेरिंग कैपेसिटी से मल्टीप्लाई करो यू विल गेट द थिंग. कुछ डाउट है तो पूछो. आपको पहले जनरल शेयर फेल्यूर क्या है लोकल शेयर फेल्यूर क्या है क्लियर रहना. तो कहां चेंज होता है उसके बाद साइज ऑफ द फुटिंग क्या है वो चेंज होना. उसके बाद अलग अलग टाइप्स के चार टाइप्स के बेरिंग कैपेसिटी है क्लियर रहना. अल्टीमेट नेट अल्टीमेट नेट सेफ फिर सेफ नेट सेफ फिर सेफ अल्टीमेट बेरिंग कैपेसिटी फिर नेट अल्टीमेट बेरिंग कैपेसिटी उसके बाद नेट सेफ बेरिंग कैपेसिटी फिर सेफ बेरिंग कैपेसिटी. प्लीज टेक डाउन दिस वन एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क. फर्स्ट टू टेक डाउन गिवन डाटास
मिनट्स टाइम आई विल गिव यू, प्लीज टेक डाउन, डाटा लिख लो, क्वेश्चन मत लिख लो, क्वेश्चन मैं आपको ऑलरेडी भेज चुका हूँ ये स्लाइड, तो क्वेश्चन तो मिलता है, लेकिन आप कम से कम क्या कैलकुलेशन कर रहे हैं एक बार लिख लो, चुप सुने तो नहीं आता, प्लीज लिख लो, इतना एक एक मिनट टाइम देता हूं मैं आपको, और अच्छी तरह समझो, पढ़ते रहे कुछ नहीं। Download Amazon Prime Music today and listen to. Please unmute कर लो. आज करते नहीं कुछ तो सुनते अंते बैठते आराम से. तुम फिक्री ने क्या कितना समझा के बोलना तुमको. Thing is you people. Oh ho ho. तुम लोगों को interest ही नहीं. Okay लिख लिए. उसके बाद ये सब clear कर लो. हम जनरल, ये जनरल शेयर, लोकल शेयर का फॉर्मूला है या सीएम होता, सीएम कैसा हुआ ये लिख लो. यस सम डाउट इज देयर, कंप्लीटेड, ओके स्नेहल, यस अदर्स लिख लिए सब लोग प्लीज, इज देयर एनी डाउट, कुछ डाउट नहीं है ना किसी को, तो शैल आई गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज. ओके, द फुटिंग ऑफ अ कॉलम 2.25 meter into 2.25 meter and is found at a depth of 1.2 meter on a cohesive soil of unit weight 18 kilonewton per meter cube. Unit weight gamma diya. Take C is equal to 30, 50, NC 5.7, NQ 1 and N gamma 0. N gamma 0. What is the safe load? Safe load bol raha, safe bearing capacity hona. Actually yahan par ye local shear se kiya. लेकिन वो जनरल शेयर से करो बोला, इसलिए जनरल से करे सो है. सो प्लीज जनरल शेयर से करके मुझे व्हाट इज द सेफ लोड बोलो. एनसी का वैल्यू 5.7 है, एनक्यू का 1 है, एन गामा 0 है. एन गामा 0 आने से थर्ड वैल्यू 0 आता. यस्टरडे वी डिड दिस प्रॉब्लम, ओके लीव इट, इफ वी डिड दिस यू लीव इट. ओके नाउ कमिंग टू दिस वन, वेदर वी डिड दिस वन, अ स्क्वायर फाउंडेशन 1.5 मीटर इनटू 1.5 मीटर इन प्लान corresponding to the friction angle of soil support foundation NC, NQ and NGARA respectively. वो भी values दिया आपको. C दिया, the unit weight दिया. Determine the allowable, determine the allowable gross load on the foundation with factor of safety 4, the depth of the foundation, general shear failure. सब values दिया आपको. Please करके बताओ मेरे को ये. अलोएबल मतलब, अलोएबल जब भी यूज होता टर्म आपको सेफ ही लेना है, तो आप ये क्वेश्चन लिख लो या डाटा भी लिख लो या फॉर्मूला भी दिया हो लिख लो और मुझे करके बताओ फटाफट से जल्दी. प्लीज डू इट, डू इट नाउ योरसेल्फ, ये सिंपल प्रॉब्लम है, फर्स्ट टाइप का ही है, कोई बड़ा काम नहीं है उतना. प्लीज डू इट, टू मिनट्स टाइम आई विल गिव. Yes, please do it. देखिए डी 1.5 मीटर है, एनसी एनक्यू एन गामा चार्ट से मिलता या आपको बुक से मिलता, कहीं से भी ले लो आप. सी इज 15.5 किलोन्यूटन पर मीटर स्क्वायर, गामा इज 17.8, डेप्थ इज, डी इज 1 मीटर, फैक्टर ऑफ सेफ्टी इज 4. सो यूज द फॉर्मूला, क्यू एफ इज इक्वल टू 1.3, बिकॉज इट इज स्क्वायर,
जनरल शेयर फेल्यूर 1.3 सीएनसी प्लस गामा डी एन क्यू प्लस 0.4 गामा इनका सब्स्टिट्यूट करो और क्यू एफ का वैल्यू निकालो. एवरीथिंग इज गिवन टू यू. प्लीज करो, मैं चुप ऐसा ही बोलते हो गया तो कोई मतलब नहीं है, आप खुद करो. क्यू एफ इज इक्वल टू 1.3 इंटू 15.5 इंटू 17.7 सब वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो एंड टेल मी द वैल्यू ऑफ क्यू एफ. प्लीज टेल मी द वैल्यू ऑफ क्यू एफ. Yeah, somebody did it here. 541.77. Okay, Sheetal, very good. Others? Yes, Sheetal, very good. It is the right answer. So QF is equal to 541.77 kilonewton per meter square. Aaya kya yahan tak sabko dekho please. It is my request to you, please, please do it. तुम ऐसा सुने तो न्यूमेरिकल्स नहीं बनते, या मैं यहां हाथ से भी किया तो भी आप सुमा नहीं बनते. आप देखो और खुद करो कैलकुलेटर लेके. थ्योरी आप सुनो लेकिन एटलीस्ट ये खुद करो तो आपको डिफिकल्टी मालूम होता कहां पर क्या डिफिकल्टी है. क्यों फॉर्मूला दिया हूं मैं आपको. दिस इज द फॉर्मूला फॉर जनरल शेयर फेल्यूर फॉर स्क्वायर फुटिंग. सो 1.3 सी एन सी प्लस गामा डी एन क्यू प्लस 0.4 गामा बी एन गामा. So QF is equal to, you will get 541.77 kilonewton per meter square. Now, after QF, I want QNF. QNF is equal to QF minus gamma D. That is 541.77 minus 17.8 into 1. Therefore, QNF is equal to 523.97 kilonewton per meter square. 523.97 kilonewton per meter square. Okay, so once you get QNF, QS is equal to QNF by F plus gamma D. QNF ke baad QS safe bearing capacity, and safe bearing capacity is given by 523.97 divided by factor of safety plus gamma D. This is 148.79, and allowable gross load is equal to 148.79 into square footing 1.5 into 5, 1.5. So you will get 334 or 374, whatever it is. So you will get the values. Yes, very good. Snehal did, Sheetal did. Only two girls. बाकी के भी प्लीज करो, इसको समझो. It's my request. I don't. नहीं कुछ मुझसे प्रॉब्लम है तो बोलो. सर हमको ये समझ में नहीं आ रहा, आप ऐसा पढ़ाओ या आप डिटेल में पढ़ाओ या रिपीट करो, कुछ बोलो. चुप आराम से बैठे तो नहीं, फिर तुम नहीं करे तो क्या मतलब है. This time I am not going to give you the marks. तुम याद रखो मैं तुम लोगों को फेल ही करने वाला हूँ ये इस बार. ओके शुरू से. So now this is the answer. 148 is the safe bearing capacity and allowable gross load. Please take down this one.
ठीक है, कोई क्लियर नहीं है ना? पहले जनरल शेयर फेल्योर, उसके बाद स्क्वायर फुटिंग, ये याद रखो। पहले कौन सा है, जनरल है या लोकल है, क्या डिफरेंस आता? उसके बाद जनरल है तो स्क्वायर के लिए क्या फॉर्मूला है, तो स्क्वायर के लिए ये फॉर्मूला है। तो ये सारे वैल्यूज रखो तो आपको क्यू एफ आता, क्यू एफ के बाद क्यू एन एफ। QF is ultimate bearing capacity. This is net ultimate bearing capacity, QNF. QNF is equal to QF minus gamma D. तो ये QNF आता। एक बार आपको QNF आया, मुझे QS चाहिए। QNS, QS is given by QNF by F plus gamma D. So 523.97 divided by 4 plus gamma into D. Depth is 1. So 148.79 you will get. Sir. Yes. Any doubt? Please ask. सर ते क्यू चा फॉर्म्युला कसा आहे, क्यू एन एफ डिवाइड बाय एफ ओ एस प्लस गॅमा डी। हा हे फॉर्म्युला ना मी तुम्हाला सांगितलं होतं की बघा, स्टार्टिंग पीरियड मध्ये सांगितलं होतं, व्हेन यू डिफाइन द सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी, नो सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी इज इक्वल टू दिस नेट सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी प्लस गॅमा डी। का म्हणजे आम्ही क्यू एन एफ काढताना मायनस गॅमा डी करतो तिथं, तसं इथं सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी घेताना इथं प्लस गॅमा डी करायचं, आठवण ठेवा। तो पुन्हा एकदा सांगतो, रिपीट करतो मी, चार फॉर्म्युले आठवण ठेवा। हे अल्टिमेट, अल्टिमेटचा काय प्रॉब्लेम नाही तुम्हाला, अल्टिमेट झाले, अल्टिमेट मध्ये काय आम्हाला पूर्ण ग्रॉस घेताय। तर ते प्लस गॅमा डी करायची काय आवश्यकताच नाही, की नेट डिवाइड बाय एफ ओ एस केलं की बरोबर सेफ येत आहे ना। कोणतं कोणतं केल्यानंतर सांगा, ती नेट बेअरिंग कॅपॅसिटी डिवाइड बाय फॅक्टर ऑफ सेफ्टी इज इक्वल टू सेफ येत आहे ना डायरेक्ट, गॅमा डी प्लस ऍडिशन कशाला करायची? नाही, ते नेट सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी येत आहे, मला सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी पाहिजे म्हणजे प्लस गामा डी करायचं। कन्फ्युजन करून घ्या नका इथं। द डिफरन्स बिटवीन नेट सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी अँड सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी, सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी म्हणजे पुन्हा आम्ही ग्रॉस पण ग्रॉस प्रेशर इंटेन्सिटी कन्सिडर करतो, नेट म्हणले की ग्रॉस कन्सिडर करणार, फक्त नेट प्रेझेंट करतो। तर हे क्लिअर करून घ्या तुम्ही छान। तर मग ते क्यू एफ ला डायरेक्ट एफ ओ एस केलं तर मग ती भेटत नाही का तिथं? क्यू एफ बाय एफ, हा समटाइम्स काय करतो आम्ही क्यू एफ बाय एफ करतो, पण दॅट इज अप्रॉक्सिमेट नॉट एक्झॅक्ट वन, यू आर राईट। समटाइम्स व्हॉट वी डू, क्यू एफ बाय एफ केलं तरी सेफ बेअरिंग कॅपॅसिटी म्हणून घेतो, पण एक्झॅक्टली पाहिजे तर दिस इज द मेथड।